तुम्हारा भाई आ गया एक नई वीडियो में। और मैं देखो दोस्तों, मैं ऐसे कुछ लोकेशन पे आया हूँ तो चारों तरफ जंगल जंगल दिख रहा है। हम काम करके आ रहे थे, हम देख रहे हैं कि यार ये रोड भी कैसा है। तो आज हम इस पर जा रहे हैं, दिखाते हैं तुम्हें क्या है क्या नहीं। बने रहो वीडियो में, मैं दिखाते रहूँगा चारों पास से। अरे जंगल ही जंगल दिख रहा है दोस्तों। यहाँ मतलब नोएडा जैसा एरिया है, फिर भी यहाँ कोई बिल्डिंग जैसी नहीं है, मगर अगले जाके है मेन रोड है। और ये देखो दोस्तों, ये जो है हनीमून बनाएंगे थोड़ी देर बाद। अभी इनका जोड़ीदार है वो कहीं गायब हो गया है, समझ रहे हो आप, है ना। तो उसके बाद मैं बताते रहूँगा। आज कुछ नई लोकेशन पे जा रहे हैं हम अगले को। और मतलब कहते हैं इसमें 2 नंबर का काम होता है। मैं बताऊँ तुम्हें साफ से, 2 नंबर का काम होता है। देखो मैं तुम्हें इसका झूठ बोल रहा है, कुछ ऐड भी दिखाऊंगा, मगर देखो इसमें जा रहे थे मगर हमें देख के पब्लिक लौट आई। अच्छी खासी है, जंगल है, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। अंदर रहते हैं लोग, बाहर सब्जी रख के जाते हैं इसमें। इधर से आती है पब्लिक, इधर से तुम्हें दिख रहे होंगे, इधर से भी आ रही है पब्लिक और इधर से भी आ रही है। दोस्तों हमारी फर्स्ट ब्लॉग में स्वागत है आपका। मगर मेरे ये फर्स्ट ब्लॉग है दोस्तों, प्यार सपोर्ट बनाए रखो। तो मैं देखो अभी रोड पे जाऊँगा तो मैं दिखाऊँगा कैप्चर करके क्या है क्या नहीं है। अभी दिखाता हूँ। ये आए हैं हम मेरे रोड पे, ये गेट लगा हुआ है, यहाँ गेट बंद कर देते हैं रात को 12 बजे। और ये मेन रोड है अपना, यहाँ से हमें नीचे की ओर जाना पड़ेगा, तब जाके हमें बेलूनपुर का गोल चक्कर मिलेगा दोस्तों। देख रहे हैं ना, इस रोड में हमें जाना पड़ेगा। इस रोड से हमें बेलूनपुर में जाना है, क्योंकि बेलूनपुर में हमारा वहीं पे जाना है। यहाँ पे 3 रोड है, इस रोड पे चल रहे हैं। ये पहला रोड है, उसके बाद 2 रोड है, उसके बाद 3 रोड है। सारे रोड है यहाँ पे। बात तो सही है। चौड़ा सा पड़ता है, मतलब कोई से रोड से निकल जाओ, रोड ही रोड है। देखो वो हाईवे पे कौन सा, हाँ बताओ कौन सा। तो दोस्तों मैं बेलूनपुर के गोल चक्कर पे आने वाला हूँ, मगर मैं यहाँ नए रोड से आया हूँ दोस्तों। तो मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ। यहाँ मैं पहली बार आया हूँ, देख रहे हो ना कंडीशन यहाँ की। देखो बिजली जैसा कुछ घर बन गया है यहाँ पे। उधर मैं आया हूँ, वाइट से दिख रहा है मकान, सब कुछ है ऐसी कंपनी जैसी, वो यहाँ पे बन गया है। और यहाँ की लोकेशन यही है दोस्तों। दूसरे रोड से आया हूँ मैं, तो उस टाइप से है कुछ, है नहीं। ये 2 पहलवान है, बाप पुत्र। ये बाप पुत्र। एक काम कर 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। दोनों जने आ रहे हैं ये, मगर बच्चा थोड़ा कमजोर सा है, नाजुक पड़ गया, मगर बहुत दूर से आ रहे हैं तो थक गए हैं ये। क्या बताऊँ मैं तुम्हें, उन्होंने खाना तो खूब खाया आज, मगर ये थक गए हैं तो कुछ ये पीछे रह जाते हैं। ऐसा ही कुछ लोकेशन है। ये खंबा देख रहे हैं ना, ये टावर है, बिजली का टावर देख पा रहे हो ना तुम। ये दोस्तों हम पुल की ओर आ गए हैं, बेलूनपुर के। उसके बाद मैं तुम्हें दिखाऊंगा कहाँ पहुँचे, कहाँ नहीं पहुँचे। हाँ। देखो हमारा जो छोटा चेतन था, अभी कुछ बोलने का प्रयास कर रहे थे कि लाइक सपोर्ट बनाए रखो, मगर ये बोल को शेट ठोक दीजिए, महाकाल का दबाकर लाइक और शेट ठोक दीजिए। 5000 लौटे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ। अब हम बेलूनपुर के गोल चक्कर पे आ गए हैं साथियों, मैं तुम्हें दिखा दूंगा। और बैक कैमरे से दिखाता हूँ अब दोस्तों, तुम्हें दिख नहीं पाएगा। चलो मैं सामने के कैमरे से दिखा दूंगा, तुम देख पाओगे क्या है क्या नहीं। तुम इस वीडियो को जरूर देखना, बहुत मज़ा आने वाला है इस वीडियो में। इस वीडियो को जरूर देखना दोस्तों। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। जय हिंद, जय भारत। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।